आमर उत्कलीय परंपरा अनुसार पणा संक्रांति दिन ठारू जल दान करा जाय थाए। बैशाख व्रत भी आरंभ हो जाए। यही समय चढ़ई मांकड़ एमाने सब पानी पाई डहल विकल हुंती। नदी पोखरी गड़िया सब सुखी जाए। बहुत खरा टाण हुए से सब सुखी जाए। तेणु यही समय आपण निजर छात उपरे घरर सामना रे आपणकर गेट पाखरे कौन सी स्थान रे जो माने बुला गाई गोरु अछंती